दोस्तों आज हम आपके सामने इन जादुई गोलियों की बात करेंगे जो कि जादुई गोलियां क्या काम करती हैं, क्या इनके फायदे हैं, वो हम आज पूरी चर्चा करेंगे। और इन्हीं जादू गोलियों के अंदर, जिनके अंदर मैं कहता हूं कि 2 गोली आपको सुबह 2 शाम को अगर आप गर्म पानी के साथ या हल्दी वाले दूध के साथ अगर आप ले लेते हैं तो इनके क्या क्या प्रयोग हो सकते हैं। इन्हीं जादुई गोलियों को हमें किस तरह से तैयार करना है, क्या इसके अंदर हम तरीका इस्तेमाल करते हैं, आओ देखते हैं कैसे इसको तैयार करना है। जो सर्दियों का आगाज आ गया है, जिसके अंदर बच्चे आम रूटीन में खांसी जुकाम, बुजुर्ग खांसी जुकाम, कोई भी बड़े छोटे सब खांस रहे हैं और ये रात के पहर में और सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग ज्यादा खांसी करते हैं, उन लोगों के लिए तो मैं ये कहूंगा ये वरदान के नाम से है ये गोली, जिसके अंदर ये 5 ही चीजें हैं। अब आप एक एक चीज को देख लें कि इनमें क्या क्या हमने दरवे लेने हैं। सबसे पहले दोस्तों हमने लेंगे सौंठ। ये जो सौंठ है दोस्तों, ये क्या करती है, अदरक का ही एक सूखा हुआ वर्जन होता है, एक किस्म का सूखा हुआ रूप होता है जिसको हम सुखा लेते हैं और ये सौंठ के नाम से फिर जाना जाता है। ये हमारे दोस्तों अगर हम बात करें तो हमारे कफ को बहुत अच्छे से पिघलाकर बाहर निकाल देती है। ये दोस्तों है पीपल। आम रूटीन पे लोग मुझसे फिर ये पूछते हैं डॉक्टर साहब पीपल क्या होती है। ये देखिए शहतूत का जैसे एक फल होता है, उसी शहतूत की तरह से इसका जो फल होता है ये ऐसा होता है, देखिए ब्राउनिश कलर का, ये पीपल बोलते हैं इसको। मेरे से दर्शक पूछते हैं डॉक्टर साहब इसकी मात्रा कितनी होनी चाहिए, तो मात्रा मैं अभी बता रहा हूं आपको। 50 ग्राम सौंठ, 50 ग्राम पीपल, 50 ग्राम ही आपने काली मिर्ची ले लेनी है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, अगर चावने के बाद आपको लगे कि इसमें तीखापन आया है तब आप समझें कि ये काली मिर्च ही है। अदरवाइज दोस्तों पपीते के जो बीज होते हैं उससे इसकी अडल्ट्रेशन कर दी जाती है। और दोस्तों अगर हम बात करें, अब हमारी चौथी आइटम है, और ये भी दोस्तों हमने जो 50 ग्राम ली है, लेकिन इसमें अपने स्वादानुसार, जैसे ये तिक्की होती है तो इसको आप और चीजें 50-50 ग्राम लें, इसको मैं ये कहूंगा आप 10 ग्राम लें, ओनली 10 ग्राम, क्योंकि अगर आप 50 ग्राम डाल दोगे तो आपसे खाई भी नहीं जाएगी, इतनी तिक्की हो जाएगी। ये दोस्तों अब हमने लेनी है मुलैठी। और इस मुलैठी की दोस्तों खासियत क्या होती है, जब हम इसको चबाएंगे तो ये इतनी मिठास भरी होती है कि भाई ये हमारे अंदर का जो तर कर देती है सारे मुंह को। और इसी वजह से जिनको एसिडिटी होती है दोस्तों, उस एसिडिटी के अंदर ये इतनी बढ़िया इफेक्टिव काम करती है। अगर आप इसकी दांतुन के रूप में भी अगर इसका छोटा पार्ट लेके अगर आप इसको चबा लेते हैं, पेट है जो हमारी आंत है उसके ऊपर एक कवरिंग बना लेती है, जिसकी वजह से जो एसिड है वो हमारे आंतों के ऊपर या हमारे पेट के ऊपर वो अल्सर बना ही नहीं पाएगा जब अगर ये इसकी कवरिंग होगी। और जो 5वां जो हमारा तत्व है दोस्तों, ये भी 50 ही ग्राम लेनी है हमने। मुलैठी भी 50 ग्राम लेनी है, सौंठ भी हमने 50 ग्राम लेनी है, पीपल भी 50 ग्राम लेनी है और काली मिर्च लेनी है 10 ग्राम। गुड़ लेना है दोस्तों हमने 100 ग्राम। ये हमारा गुड़ है, किसी भी उसका ले सकते हो आप। जो ये जादुई गोलियां होती हैं, इन जादुई गोलियों का क्या प्रयोग है, अगर किसी को धात की दिक्कत है, अगर वो धात वाला पेशेंट 2 गोली सवेरे 2 शाम को अगर गर्म पानी के साथ ले लेता है या दूध के साथ ले लेता है, इसको केसर डले हुए दूध के साथ, तो मैं ये कहूंगा कि भी उसको धात की दिक्कत में बहुत अच्छे से आराम करती हैं। यही 2 गोलियां अगर कोई सफेद पानी जिसको पड़ता है वो गृहिणी अगर ले लेती है तो वो उसको शर्मिंदगी उठानी नहीं पड़ती, क्योंकि सफेद पानी के अंदर जो चिपचिपाहट और जो गंदगी उसको महसूस होती है वो उसको नहीं मिलेगी अगर वो 2 गोली सवेरे 2 शाम को इसको दूध के साथ अगर वो ले लेती है। यही 2 गोलियां दोस्तों, अगर मैं ये कहूं जिनको सिर में दर्द रहता है और वो सिर में दर्द की वजह से उनको सिर की पीड़ा सताती है, अगर वो यही 2 गोलियां, वो 2 गोली सवेरे या 2 गोली रात को ताजे पानी के साथ या दूध के साथ अगर ले लेता है तो सिर में दर्द जो वेदना हो रही है वो ठीक हो जाएगी। जिन लोगों को कफ बनता है, जिनका कफ ये लगा लो बाहर नहीं आता, अगर ये 2 गोली अगर आप एक बारी में चूस लेते हैं तो आपको उसी टाइम ही बलगम आपको फेंकना पड़ेगा। वो क्योंकि ये अंदर से चेस्ट में जमे हुए बलगम को बाहर निकाल के आती हैं। जिनको निमोनिया है, जिनको टीबी है, या जिनको और भी इस तरह से चेस्ट कंजेशन है, या जिनको दमा है, या जिनको सीओपीडी है, उसके अंदर ये बहुत ही असरदार काम करती हैं दोस्तों। 2 गोली सवेरे, 2 दोपहर, 2 शाम, उसमें तीनों टाइम 2-2 गोलियां लेनी पड़ती हैं। और दोस्तों जिन लोगों को मैं ये कहूंगा कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, उसके अंदर भी अगर हम बात करें तो ये बहुत ही अच्छा काम करती है। 2 गोली रात को अगर इसको नुआए पानी से अगर आप ले लेते हैं तो आपके कोलेस्ट्रॉल बढ़े हुए को भी ये ठीक करती हैं। अगर किसी का पाचन सिस्टम वीक है, अगर उसके पाचन सिस्टम के अंदर उसको हजमा ठीक नहीं है, मैं ये कहूं कि ये हजमादार भी हैं, जिनका अफारा है,
पेट जिनका चढ़ा हुआ है, अगर उस चढ़े हुए पेट के अंदर 2-2 गोली अगर आप चूस लेते हैं तो चूसने मात्र से ही आपको गैस पास हो जाएगी और आपको डकार आ जाएगी। तो उससे क्या होता है दोस्तों, हमारा पाचन सिस्टम को ये दुरुस्त करती हैं और हमारे पाचन सिस्टम को दुरुस्त करके हमें जो कब्जियत हो रही है उस कब्जियत को ठीक करती हैं। जो पाइल्स है, जिनको खून गिरता है गुदाद्वार से, उसमें भी बहुत अच्छा काम करती है। तो दोस्तों यही जो मैंने आपको कितने फायदे बताए दोस्तों। अब हम कैसे इसको एक एक पार्ट को डालेंगे। सबसे पहले हमने जैसे पीपल है, जो पीपल को लिया और कुंडी में डाल दिया और कुंडी में हमने इसको कूटना शुरू कर दिया। इसको थोड़ा सा कूट के दरदरा कर लें। जैसे कि दोस्तों इस प्लेट में हम इसको दरदरा कर करके डालते रहेंगे। ये हमने पीपल को थोड़ा सा कर लिया। फिर हम मिर्च को ले लेंगे 10 ग्राम के करीब, मिर्च को डाल दिया। फिर हम इसके अंदर दोस्तों जो हमारी मुलेठी है, इस मुलेठी को भी डाल लेंगे ऐसे, और इसके छोटे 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 टुकड़े भी कर लेंगे। एक्चुअली दोस्तों थोड़ा थोड़ा दरदरा हमें करना है, क्योंकि मेन तो हमारे को जो हमारी जो मिक्सी है वही इसको फाइन कूटेगी। हमने सिर्फ इसको दरदरा करना है आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा। जैसे कि ये सौंठ भी हमारा दरदरा हो गया। अब दोस्तों क्या करना है कि हमने 50 ग्राम सौंठ लिया था, 50 ग्राम हमने मग पीपल लिया था, 50 ग्राम मुलेठी लिया था, 10 ग्राम हमने काली मिर्च ली थी और 100 ग्राम हमने गुड़ लिया था। इस सारे को अब हम चूर्ण करेंगे दोस्तों। या तो आप इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लें, या आप अपने और आप पे बड़ा, इससे बड़ा जो होता है कूटने के लिए उखल, उसमें आप इसको कूट सकते हैं। तो हम मिक्सी की हेल्प लेंगे और मिक्सी में हम इसको थोड़ा सा और ग्राइंड करेंगे। इसमें हम जो हमारा दरदरा कुटा हुआ सामान था, इस कुटे हुए सामान को हमने इसमें डाल लेना है थोड़ा थोड़ा करके। हम दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको चला देंगे मिक्सी को। ये देखिए दोस्तों जो हमारा मटेरियल तैयार हुआ है जादुई गोलियों का, ये देखिए जिसके अंदर ये दरदरा कुट गया है। इसको आप और बारीक भी कर सकते हो, लेकिन हमें इससे भी काम चल जाएगा, क्योंकि हमने अब आपको गोलियां बनाने की विधि बतानी है कि गोली बनेगी कैसे। ये हमने मटेरियल ले लिया अपना। अब हम दोस्तों गुड़ के साथ किस तरह से इसके अंदर मिक्सिंग होगी वो दिखाएंगे आपको। अब दोस्तों हमने क्या करना है, हमें अपना ये जो गुड़ था, इस गुड़ को हमने थोड़ा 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 इसमें डाल लेना है, ताकि हमारा गुड़ जो है मेल्ट हो जाए। तो जब डाला है तो उसमें थोड़ा सा हल्का सा पानी डाल लें, 20 ml के आसपास। बहुत ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो फिर ये पानी पानी हो जाएगा सारे में। 20 ml पानी डाल लेना है और उसमें हमने एक चाशनी बनानी है गुड़ की। ये देखिए दोस्तों, ये जो गुड़ हमने डाला है पानी के अंदर, इसको घुलने दें आप पानी के अंदर पूरा। एक तो जो मैंने बताया आपको 4 आइटमें थी वो, प्लस में हमारा गुड़। ये देखिए ये झाग बनने स्टार्ट हो गए हैं, यानी गुड़ अपने पिघलने की पूरी उसमें आ गया है। ये गुड़ हमारा पिघल चुका है। अब हमने क्या करना है दोस्तों, अपना ये जो हमारा मटेरियल था जो हमने कूटा था, थोड़ा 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 करके इसमें हमें डालना है, ताकि हमारी जादुई गोलियाँ हमारे पास मिल सकें हमें। दोस्तों अगर मान लो मैं कहूँ, आप अगर इतना भी रख लेते हैं अपने पास बना के, तो ये इस लेस को भी अगर आप चाट लेते हैं तब भी आपकी काम वही गोली वाला ही करेगी। ये देखिए दोस्तों, इसको हम पूरा जैसे आटे को गूंद लेते हैं दोस्तों, उस तरह से ही आपने इसको गूंद लेना है, पूरा मथ देना है आपस में। और जब ये मथ के एक बराबर हो जाता है तो इसकी फिर गोलियां बटेंगी। अब मैं इसको आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आपने इसकी गोलियां बांटनी है। दोस्तों इस वीडियो को आप शेयर करना और लाइक करना ना भूलें।